को पता ही है कि आवाज़ जो है, जो कोई भी सिंगर है उसकी आवाज़ में अगर ECHO इफेक्ट नहीं है तो वो दमदार नहीं होती है। अगर आवाज़ को दमदार करना है तो उसमें ECHO इफेक्ट डालना पड़ता है। तो मैं आज इस वीडियो में उसी के बारे में चर्चा करने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो टूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेंद्र और आप सभी का हमारे चैनल वीडियो टूर में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब है वो नहीं किया है तो आप वीडियो के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक कर दीजिए और उसके आगे जो बेल का आइकन है उस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए, अगर आपको अपनी आवाज़ में ECHO इफेक्ट डालना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा और प्ले स्टोर में जाकर आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका हमने लिंक जो है वो अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको ये कोने में दिखाई दे रहा होगा ECHO, तो आप इसका लोगो अच्छी तरह से देख लीजिए। मैंने इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है और आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। इसका लिंक मैंने आपको बता दिया, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या आप वहाँ प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। ये कोई आपकी बड़ी नहीं है, ये लगभग 700-800 KB की, 1 MB की भी नहीं है दोस्तों। तो आप इसे डाउनलोड कर लीजिए और मैं इसको आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो चलिए ये ओपन हो गई। तो मैंने पहले ही यहाँ पे इसके जो रिकॉर्डिंग है वो करके छोड़ रखी है, मैं आपको वो सुना देता हूँ। पहले आपको इसके जो कुछ है मैं उनको बता देता हूँ, जो इसके मेनू है उनके बारे में। ये आप सामने देख रही हो रिकॉर्ड, इस पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक कर देते हैं तो ये रेड कलर का हो जाएगा और इसमें रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। आपको जहाँ भी रिकॉर्डिंग बंद करनी है तो स्टॉप का बटन दबा दीजिए और ये जो रेड कलर का आपको दिखाई दे रहा है ये इस कलर का होगा, ये आपको दिखाई दे रहा है ना, इसी कलर का हो जाएगा और ये रिकॉर्डिंग के लिए काम आता है। अगर आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो इसमें रिकॉर्डिंग है वो सेव्ड हो जाएगी। रिकॉर्डिंग तो इससे होती है लेकिन इससे सेव होती है। ये रिप्ले का मतलब है आपने जो गाना भी जो भी कुछ है वो आपने अभी यहाँ रिकॉर्ड किया है और उसको स्टॉप कर लिया है तो इसको आप रिप्ले मतलब चला के सुन भी सकते हैं। तो मैं देख लेता हूँ अभी कोई है क्या। बस इतना ही। तो आप इसको रिकॉर्ड कर लीजिए और ऐसे बना सकते हैं। तो जो रिकॉर्डिंग फाइल है वो यहाँ इससे 3 डॉट पे क्लिक कर लीजिए और इसमें रिकॉर्डिंग्स में इस फोल्डर में अगर की होगी देख लीजिए, मैंने यहाँ 2 रिकॉर्डिंग कर दिया। इसको आप अगर सुनना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर लीजिए और ये कोने में जो शेयर का निशान, मतलब शेयर नहीं है, ये बैक का निशान है कि जहाँ से हमने रिकॉर्ड किया वहीं पे आ जाते हैं। तो ये आपको दिखाई दे रहा होगा इसके नीचे वाला, तो आप इस पर क्लिक कर लीजिए, आ गया। इस पर रिप्ले पर क्लिक कर लीजिए। ये मैंने आपको पहले सुना दिया तो मैं दूसरा हो रहा वो सुना दिखाई देगा। बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं कुछ ऐसी अगली वीडियोज़ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।